डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू जीएस अकेडमी यूट्यूब चैनल। क्लास 7 का लेसन नंबर 4 है रेन इन समर। ये एक पोइम है, इसकी एक्सरसाइज को आज हम सॉल्व करेंगे। सबसे फर्स्ट है एक्सरसाइज को हम स्टार्ट करने लगे हैं। वोकैबुलरी है। ए पार्ट है फाइंड आउट द वर्ड्स फ्रॉम द पोइम विच हैव द सेम मीनिंग एज इन कॉलम ए एंड राइट दैम इन कॉलम बी। कॉलम ए है और कॉलम बी है। कॉलम ए से हमने कॉलम बी के वर्ड के जो है वो हम मीनिंग्स लिखेंगे। The first one is makes repeated sharp sound, clatters, rushes forth, gushes, as hot as fire, fiery, the hard part of the feet of horses' hoofs. Next है consult a thesaurus and find out the synonym of the following word. Lane, ये words हैं और ये synonyms हैं। हमने इन words के three synonyms लिखने, meaning लिखने। Lane, street, road, way. Swift, fast, rapid, quick. मडी का होगा डर्टी, बॉगी, स्वैम्पी। नैरो का होगा थिन, फाइन, स्लिम। नेक्स्ट है रीडिंग फॉर कॉम्प्रीहेंशन। ए पार्ट है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। हमें इन क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। पहला क्वेश्चन है व्हेन डज द रेन लुक ब्यूटीफुल। द सेकंड इज हाउ डज द पोएट कंपेयर द साउंड ऑफ रेन ड्रॉपिंग ऑन रूफ्स। द थर्ड वन इज व्हाट इज अ स्पाउट, व्हाई इज इट कॉल्ड ओवरफ्लोइंग। फोर्थ है वेयर डज द रेन वाटर पॉर। फिफ्थ है हाउ डज द रेन वाटर लुक लाइक इन द स्ट्रीट्स। सिक्स्थ है हु वेलकम्स द रेन। जी इसके आंसर्स हम जो है लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है व्हेन डज द रेन लुक ब्यूटीफुल। आंसर है इसका द रेन लुक्स ब्यूटीफुल व्हेन डस्ट हैज़ वेल एज हीट वैनिशेस आफ्टर इट। सेकेंड क्वेश्चन है हाउ डज द पोएट कंपेयर द साउंड ऑफ रेन ड्रॉपिंग ऑन रूफ्स। इसका आंसर है द पोएट कंपेयर द साउंड ऑफ रेन ड्रॉपिंग ऑन रूफ्स विद द ट्रैम्प ऑफ हूफ। थर्ड क्वेश्चन है व्हाट इज अ स्पाउट, व्हाई इज इट कॉल्ड ओवरफ्लोइंग। इसका आंसर है अ स्पाउट इज समथिंग दैट कम्स आउट वेरी क्विकली विद अ लॉट ऑफ फोर्स। द पोएट कॉल्ड द हैवी रेन ओवरफ्लोइंग टू मेक अ कंपैरिजन विद समथिंग दैट स्पाउट। फोर्थ क्वेश्चन है वेयर डज द रेन वाटर पॉर। इसका आंसर है इट पॉर अक्रॉस द विंडो पेन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 5 हाउ डज द रेन वाटर लुक लाइक इन द स्ट्रीट। इसका आंसर होगा इट लुक लाइक अ मडी टाइड इन द स्ट्रीट्स। सिक्स क्वेश्चन है हु वेलकम द रेन। इसका आंसर होगा एवरीबडी वेलकम द रेन। नेक्स्ट बी पार्ट है फिल इन द ब्लैंक्स टू कंप्लीट द फॉलोइंग स्टेंजा। इसका पहला जो है ये ब्लैंक्स हमें दे दी गई हैं, इनको हमने फिल करना है। हाउ इट क्लैटर्स अलोंग द रूफ्स like the dash of hoof's tramp, how it dash and struggles out gushes from the throat of the dash spout overflowing। throat कहते हैं गले को। नेक्स्ट है हमारे पास ग्रामर। यूज़ ऑफ इनडेफिनेट आर्टिकल्स आ एंड एन। दा जो है वो डेफिनेट आर्टिकल्स होता है और आ और एन जो है वो इनडेफिनेट आर्टिकल्स हैं। तो यहाँ पर आएगा द चॉइस बिटवीन ए एंड एन इज डिटरमाइंड बाय साउंड। आ इज़ यूज बिफोर अ वर्ड बिगनिंग विद अ कॉन्स्टेंट साउंड। कॉन्स्टेंट साउंड्स में वर्ड के बिगनिंग में हम आ लगाते हैं। एंड एन इज़ यूज बिफोर अ वर्ड बिगनिंग विद अ वोवल साउंड। और एन को हम वर्ड से पहले जो लगाते हैं मगर वोवल साउंड्स से पहले लगाते हैं। नेक्स्ट है इफ़ वी विश टू जनरलाइज अ नाउन वी यूज़ अ इंडेफिनेट आर्टिकल्स। अ लाइन लिव्स इन अ फॉरेस्ट। Any line and any forest in general senses. An ox is grazing in the field. Here an ox that is not any particular ox grazing in a particular field. ए पार्ट है फिल इन द ब्लैंक यूजिंग इंडेफिनेट आर्टिकल आ और एन। हमने ब्लैंक्स को फिल करना है इंडेफिनेट आर्टिकल से जो कि आ और एन है। द फर्स्ट वन इज़ बर्ड्स ऑफ डैश फैदर फ्लॉक टुगेदर। ये देखिए यहाँ पर ये जो है एफ़ जो है वो वोवल नहीं है, ये कॉन्सनेंट साउंड्स वर्ड है तो हम यहाँ पर आ लगाएंगे। नेक्स्ट है बिलाल इज़ डैश बिजनेसमैन। बिलाल इज़ अ बिजनेसमैन। बी वोवल साउंड में नहीं आता। नेक्स्ट है अली इज़ डैश इंजीनियर। इंजीनियर ई जो है वो वोवल साउंड है तो हम इसके साथ एन लगाएंगे। नेक्स्ट है डैश ओल्ड मैन केम टू अवर होम। एन ओल्ड मैन केम टू अवर होम। नेक्स्ट है शी सीम्स टू बी डैश इंग्लिश एन इंग्लिश। शी सीम्स टू बी एन इंग्लिश। नेक्स्ट है डैश ऑन्स इज इनफ। एन ऑन्स इज इनफ। रबिया इज डैश यूनिवर्सिटी स्टूडेंट। रबिया इज एन यूनिवर्सिटी स्टूडेंट।
बी पार्ट में आ जाता है कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस बाय फिलिंग इन आ और एन और द एज मे बी सूटेबल। पहले हमने जो है वो ब्लैंक्स को फिल किया था इंडेफिनेट आर्टिकल्स के साथ जो कि आन और एन थे। अब हमने तीनों आर्टिकल्स के साथ जो है वो हमने ब्लैंक्स को फिल करना है। फर्स्ट है गोल्ड इज डैश प्रीशियस मेटल, गोल्ड इज अ प्रीशियस मेटल। द सेकंड इज डू यू सी डैश ब्लू स्काई, द एग्जैक्ट इसकी ब्लैंक को फिल जब करेंगे तो ये हो जाएगा डू यू सी द ब्लू स्काई। The third one is she returned after dash or, she returned after an or. The fourth one is dash sun shines brightly, the sun shines brightly. The fifth is Makkah is the holy city. The sixth one is let us discuss the matter seriously. Seventh, who is the boy sitting there? सी पार्ट है राइट द समरी ऑफ द पोएम, यूज द फॉलोइंग वर्ड्स। हमने समरी लिखनी है, ये वर्ड्स जो है वो समरी में यूज़ होने चाहिए। Summary है, the poem is a beautiful description of rain. The sweating heat of summer irritates everyone. When it rains, the dust heat and the fiery weather changes into a beautiful days. The rain pours on roof, trees, street, parks. And everywhere, the streets are full of water and the muddy tide of showering rain gives a chance to everyone to rejoice at such a beautiful sight. Everyone welcome the rain. नेक्स्ट है हमारे पास ओरल कम्युनिकेशन स्किल्स। माजिद और साजिद जो हैं इनमें कम्युनिकेशन हो रही है, बातचीत हो रही है। हाउ माजिद, हाउ डिड यू लर्न टू स्विम सो वेल, तुमने जो है वो इतना अच्छे से तैरना कहाँ से सीखा है। साजिद, आई स्टार्टेड टू स्विम व्हेन आई वाज यंग, मैंने जो है वो तैरना सब तब से शुरू किया जब मैं जवान था। एंड आई हैव बीन स्विमिंग एवर सिंस, और मैं अब तक स्विमिंग करता आ रहा हूँ। माजिद, आई एनवी यू, मैं तुम्हें देख रहा हूँ। आई हैव नेवर स्वम बिफोर, मैं इससे पहले जो है वो मैंने जो है वो कभी भी स्विम नहीं किया। साजिद, आई विल बी ग्लैड टू टीच यू हाउ टू स्विम, मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं तुम्हें जो है वो टीच करूँगा कि किस तरह से तैरते हैं। माजिद, दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू, ये जो है वो तुम्हारे लिए बहुत मेहरबान है। बट इज़ नॉट स्विमिंग वेरी डिफ़िकल्ट, मगर जो है वो तुम्हारे लिए जो है वो कोई तैरना जो है मुश्किल नहीं होगा। साजिद, नॉट एट ऑल, बिल्कुल भी नहीं। आफ्टर यू प्रैक्टिस स्विमिंग अ फ्यू टाइम्स, अगर मैं जो है वो कुछ लम्हात में इसकी जो है वो प्रैक्टिस करूँगा, इसकी सरगर्मियाँ करूँगा तैरने की, यू विल हैव प्रोबेबली स्विम एज़ वेल एज़ आई डू, तो तुम बिल्कुल इसी तरह से जो है वो स्विमिंग करोगे जिस तरह से मैं करता हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास ग्लॉसरी। ग्लॉसरी में होता है इसके वर्ड्स हैं, हमने इनके उर्दू मीनिंग्स लिखने हैं और इसके बाद इंग्लिश। तो सबसे पहला है क्लैटर्स, खड़खड़ाती हुई, मेक्स रिपीटेड शार्प साउंड। नेक्स्ट है फायरी, आग की मानंद गर्म, एज हॉट एज फायर। नेक्स्ट है हमारे पास गशेस, तेज़ी से बाहर निकलता हुआ, रशेस फोर्थ। नेक्स्ट है गटर, बारिश का पानी की नाली, बारिश के पानी की जो नाली होती है इसको हम गटर कहते हैं। लॉन्ग कर्ड मेटालिक एंड प्लास्टिक चैनल ऑफ कैरी अवे रेन वाटर। नेक्स्ट है हूफ, सिम, हार्ड पार्ट ऑफ द फूट ऑफ सम एनिमल्स, हॉर्सेस, हूफ कहते हैं। जिस तरह से मैंने आपको पहले भी इसके बारे में बताया है कि जो एनिमल्स होते हैं उनके जो पाँव जो सख्त होते हैं, जिनके ऊपर जिनको हम नेल्स भी कहते हैं, उनको हूफ्स कहते हैं। जिस तरह से आप घोड़े को देखें, जब वो चलता है तो उसकी एक अलग ही साउंड प्रोड्यूस होती है, तो वो उसके हूफ होते हैं। नेक्स्ट है मडी, गोला, कवर्ड विद अ कंटेनिंग सॉफ्ट वेट अर्थ। पोर्स कहते हैं गिरता है, फॉल्स कंटिन्यूसली। रॉड्स, गरजता है, मेक्स अ वेरी लाउड डीप साउंड। स्पाउट, पाइप या ट्यूब, अ पाइप और अ ट्यूब टू pour लिक्विड आउट स्पाउट ऑफ अ टी पॉट। स्ट्रगल, सख्त कोशिश करना। ट्राई हार्ड टू डू समथिंग। ट्रैम्प, साउंड ऑफ स्टेप। जी स्टूडेंट्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। लेसन नंबर 4 रेन इन समर की एक्सरसाइज यहाँ पर सॉल्व होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।